अब माटी का संबोधन होता है। अरे सुनो, कुंभकार का स्वभावशील तुम्हें कहाँ ज्ञात है, जो अपार अपरंपार क्षमा सागर के उस पार को पा चुका है। क्षमा की मूर्ति क्षमा का अवतार है। इतने में ही कोपाग्नि को पी पचाने वाली अनुकंपा पीयूष भरी वाणी निकली शिल्पी के मुख से, जिसमें धीर गंभीरता का पुट भी है। खम्मामी खमंतु में क्षमा करता हूँ सबको, क्षमा चाहता हूँ सबसे, सबसे सदा सहज बस मैत्री रहे मेरी। वैर किससे, क्यों और कब करूं, यहाँ कोई भी तो नहीं है संसार भर में मेरा बैरी। बिनयोपजीवी उस पुट ने कोटि पुटी अभ्रक्षा तन वितान को पार कर कांटे की सनातन चेतना को प्रभावित किया। उत्तुंग ऊंचाइयों तक उठने वाला ऊर्ध्वमुखी भी ईंधन की विकलता के कारण उल्टा उतरता हुआ अति उदासीन अनलसम क्रोध भाव का शमन हो रहा है। पल प्रतिपल पाप निधि का प्रतिनिधि बना प्रतिशोध भाव का वमन हो रहा है। पल प्रतिपल पुण्य निधि का प्रतिनिधि बना हुआ बोध भाव का आगमन हो रहा है और अनुभूति का प्रतिनिधि बना हुआ शोध भाव को नमन हो रहा है, सहज अनायास। यहाँ प्रकृति को ही और स्पष्ट प्रकाशित करती सी यह लेखनी भी उद्यमशीला होती है कि बोध के सिंचन बिना शब्दों के पौधे ये कभी लहलहाते नहीं। यह भी सत्य है कि शब्दों के पौधों पर सुगंध मकरंद भरे बोध के फूल कभी महकते नहीं। फिर संवेद स्वाद फलों के दल दोलायत कहाँ और कब होंगे। लो सुनो, मनोयोग से लेखनी सुनाती है कि बोध का फूल जब ढलता बदलता, जिसमें वह पक्व फल ही तो शोध कहलाता है। बोध में आकुलता पलती है, शोध में निराकुलता फलती है। फूल से नहीं फल से तृप्ति का अनुभव होता है। फूल का रक्षण हो और फल का भक्षण हो। हाँ हाँ, फूल में भले ही गंध हो पर रस कहाँ उसमें। फल तो रस से भरा होता ही है, साथ ही सुरभि से सुरभित भी। छक विक्षत शूल का दिल हिल उठा, दिल का काठिन्य गल उठा शिल्पी के इस शिल्पन से, अश्रुत पूर्व जल्पन से। पश्चाताप के साथ कंटक कहता है कि अहित में हित और हित में अहित निहित सा लगा इसे। मूल गम्य नहीं हुआ, चूल रम्य नहीं लगा इसे। बड़ी भूल बन पड़ी इससे। प्रतिकूल पद बढ़ गए वह पीछे, बहुत दूर अनुकूल पथ रह गया। गंध को गंदा कहा, चंद को अंधा कहा। पीयूष विष लगा इसे, भूल क्षम्य हो स्वामिन। एक इसे अच्छा मंत्र दो, परिणाम स्वरूप आमूल जीवन इसका प्रशमपूर्ण क्षम्य हो। फिर क्रमशः जीवन में वह भी समय आए शरणागतों के लिए अभयपूर्ण शरण्य हो, परम नम्य हो यह भी। इस पर शिल्पी कहता है कि मंत्र ना ही अच्छा होता है ना ही बुरा,
अच्छा बुरा तो अपना मन होता है। स्थिर मन ही वह महामंत्र होता है और अस्थिर मन ही पापतंत्र स्वच्छंद होता है। एक सुख का सोपान है, एक दुख का सोपान है। पुनः शूल जिज्ञासा व्यक्त करता है कि मोह क्या बला है और मोक्ष क्या कला है। इनकी लक्षणा मिले व्याख्या नहीं, लक्षणा से ही दक्षिणा मिलती है। लंबी गगन चूमती व्याख्या से मूल का मूल्य कम होता है, सही मूल्यांकन गुम होता है। मात्रानुकूल भले ही दुग्ध में जल मिला लो, दुग्ध का माधुर्य कम होता है अवश्य। जल का चातुर्य जम जाता है रसना पर। कंटक की जिज्ञासा समाधान पाती है शिल्पी के संबोधन से। अपने को छोड़ कर पर पदार्थ से प्रभावित होना ही मोह का परिणाम है और सबको छोड़कर अपने आप में भावित होना ही मोक्ष का धाम है। यह सुनकर तुरंत धन्य हो कह उठा कंटक पुनः। आज इसने सही साहित्य छाँव में अपने आप को पाया है। झिलमिल मुक्ता मोती सी लगती हैं आपके मुख से निकलती शब्द पंक्तियाँ ये। लक्षणा का उपयोग प्रयोग विलक्षण है यह। बहुतों से सुना पर बहुत कम सुनने को मिला यह। और व्यंजना भी आपकी निरंजना सी लगती है। विविध व्यंजन विस्मृत होते हैं। यदि सुविधा हो बड़ी कृपा होगी, उदार बनकर अविधा की विधा भी सुधारूं। सुनाओ तो सुनूं स्वामिन। साहित्य इस शब्द पर हो तो फिर कहना ही क्या, सर्वोत्तम होगा समसामयिक। शिल्पी के शिल्पक सांचे में साहित्यिक शब्द ढलता सा। हित से जो युक्त समन्वित होता है वह सहित माना है और सहित का भाव ही साहित्य बाना है। अर्थ यह हुआ कि जिसके अवलोकन से सुख का समुद्भव संपादन हो, सही साहित्य वही है। अन्यथा सुरभि से विरहित पुष्प सम सुख का राहित्य है वह सार शून्य शब्द झुंड। इसे यूं भी कहा जा सकता है कि शांति का श्वास लेता सार्थक जीवन ही सृजक है शाश्वत साहित्य का। इस साहित्य को आँखें भी पढ़ सकती हैं, कान भी सुन सकते हैं, इसकी सेवा हाथ भी कर सकते हैं। यह साहित्य जीवंत है ना। इस बार तो कांटा कांता समागम से भी कई गुना अधिक आनंद अनुभव करता है। फटा माथ होकर भी साहित्य का मंथन करता मनमथ मथक बना वह उसका माथा। साहित्य रस में डूबा भोर विभोर हो एक टांग वाला, पर नर्तन में तत्पर है कांटा। मंद मंद हंसता हंसता उसका हंसा एहसास कराता है शिल्पी को कि सदा सदियों से हंसा तो जीता है, दोषों से रीता हो, परंतु सबकी वह काया पीड़ा पहुंचाती है सबको। इसलिए लगता है अंत में इस काया का दाह संस्कार होता हो। हे काया, जल जल कर अग्नि से कई बार राख खाक होकर भी अभी भी जलाती रहती है आत्म को।
बार बार जन्म ले लेकर।